अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, अपने अपने घरों में खुश आबाद होंगे। तो बच्चे जो हैं वो खेल रहे हैं और मैंने सोचा कि मैं वॉइस ओवर करती हूँ साथ साथ में। इस चैनल के ऊपर ये मेरा पहला व्लॉग है, तो मुझे समझ ही नहीं आ रही थी कि मैं कौन सा पहला व्लॉग बनाऊँ इस चैनल पे। तो मैं यहाँ पे बॉनफायर नाइट थी, मैं फायरवर्क्स देखने के लिए गई थी, तो मैंने सोचा चले मैं आपके साथ जो है वो ये शेयर भी कर देती हूँ। 8 बजे का फ़िक्स टाइम उन्होंने रखा हुआ था जब उन्होंने स्टार्ट करने थे फायरवर्क्स। तो मैंने 7 बजे टाइम घर से रखा, लाइक मैं 7 बजे निकलूँगी क्योंकि छोटे बच्चे हैं और सर्दी तो इतनी ज़्यादा है यूके में। तो मैंने सोचा कि चलें ऐसे करती हूँ कि 1 घंटा वहाँ पे बच्चे एंजॉय भी कर लेंगे और फिर साथ ही हम फायरवर्क्स देखेंगे और हम वापस भी आ जाएंगे। जब मैं घर से निकली तो मुझे ये फायरवर्क्स दिखाई दिए, जैसे मैं गाड़ी में बैठी हुई हूँ, आपको नज़र भी आ रहे होंगे ये। तो मैंने सोचा कि 7 बजे का टाइम था और मुझे कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई और मैंने मिस कर दिया। बहरहाल वो वैसे ही लोग लगे हुए थे, अपना एंजॉय कर रहे थे, फायरवर्क्स कर रहे थे, तो मुझे डरा दिया। फिर टिकट्स के लिए यहाँ पे हम रुके, अंधेरा हो गया हुआ था काफ़ी। तो रेहान काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड थे। रेहान मेरे जो है वो बड़े बेटे का नाम है। माशाल्लाह मेरे 2 बच्चे हैं। तो छोटा वाला जो है वो 1.5 साल का है, बड़ा वाला 3.5 साल का है, 4 साल का होने ही वाला है तकरीबन माशाल्लाह से। तो वो काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड था। और यहाँ पे जो है इन्होंने ऐसे सेटअप किया हुआ था, झूले भी थे, काफ़ी ज़्यादा राइड्स लगाई हुई थी बच्चों के लिए और बड़ों के लिए भी। इवन मैं भी बैठी, मैंने भी इंजॉय किया। और स्टॉल्स लगाए थे, फूड स्टॉल्स थे। ये रेहान हैं जो कि अभी झूले पे बैठे हुए थे। रेहान को बहुत शौक है राइड्स पे बैठने का, मुझे भी बहुत शौक है राइड्स पे बैठने का। लाइक मैं भी बड़े शौक से बैठती हूँ, लेकिन डर भी लगता है बहुत ज़्यादा मुझे, लेकिन बैठना मुझे फिर भी ज़रूर होता है। और ये वाली जो वो राइड है इस पर मैं बैठी थी, मैं और एक बच्ची है मेरी फ्रेंड की बेटी है, हम दोनों बैठे थे। और वो मुझे जो है वो कह रही थी कि आइए हम इस पे बैठते हैं और आपने जो है वो इस पे मेरे साथ बैठना है। मैंने कहा ठीक है। तो फिर हम इस झूले पे बैठे। अच्छा, यहाँ पे ये कुछ टॉय का स्टॉल था, तो रेहान ने यहाँ से टॉय लेना था। उसके बाद ये झूला आप चेक करें, ओ माय गॉड, ये देखने में इतना नहीं लग रहा लेकिन ये इतना कोई डरावना झूला है और लोग इतने मज़े से बैठते हैं। मैं तो सोच रही थी कि इस पे कैसे बैठ सकते हैं, हाउ कैन इट पॉसिबल, लाइक कैसे बंदा इस पे बैठ सकता है। ये मैं हूँ और साथ में वो बच्ची, हम दोनों इस झूले पे बैठे थे। और साथ साथ मैंने कहा चले आपको भी दिखाती हूँ। पहले जैसे ही बैठी थी तो बहुत ही डर लगा था, मुझे लगा जैसे बस अभी तो मैं गिर जाऊंगी अब, क्योंकि इसमें जो है वो इस तरह से ही बैठते हैं, लाइक आगे कोई आपके पाँव के नीचे कुछ भी नहीं होता है। तो बहरहाल फिर हम बैठ तो गए और मैंने बैठी बहुत शौक से, लेकिन डरी इतनी ज़्यादा कि मैं आपको बता नहीं सकती। और खूब सारी चीखें भी मारी और इवन बच्ची ने भी। ओ माय गॉड, बच्ची मुझे कह रही थी कि आंटी आप तो मेरे से ज़्यादा डरपोक हैं। वो सोच रही थी कि शायद आंटी मेरे साथ बैठेंगी तो लाइक मैं उसको तसल्ली दूंगी, लेकिन मैं खुद बच्ची बन गई थी ऊपर बैठ के। आप लोगों को भी क्या ऐसे डर लगता है झूले के ऊपर बैठ के, लाइक कैसा फील होता है? आप लोग डरते हैं क्या? जब झूला बहुत ऊपर चला गया था तो सारी दुनिया ऐसे लग रही थी कि जैसे बस सब लोग यहाँ ज़मीन में सामने नज़र आ रहे हैं और हम लोग ऊपर एक एक जगह दिखाई दे रही थी और बहुत अच्छा लग रहा था। साथ साथ थोड़े थोड़े फायरवर्क्स हो भी रहे थे और अच्छा भी लग रहा था, इंजॉय कर रहे थे। और ऐसे ही लाइक इतने खूबसूरत किस्म के फायरवर्क्स थे और कलरफुल भी थे, लाइक रेड कलर था, ग्रीन कलर में आते थे, ऐसे बिल्कुल खामोशी सी होती थी और एकदम से फायरवर्क्स आते थे, बहुत अच्छे लग रहे थे मुझे। साथ साथ बच्चे जो है वो कह रहे थे राइड्स पे बैठना है। ये मेरा छोटा बेटा है फरहान और वो मेरा बड़ा बेटा है रेहान, तो ये दोनों जो हैं वो झूले में बैठे थे अपने मज़े करने के लिए। छोटू जो है उसको काफ़ी ज़्यादा बहादुर है वो, तो वो जो है खुशी से बैठा उस पर। ये झूला, ओ माय गॉड, ये इतना कोई अजीब सा है, लाइक मज़े का भी है बट इसकी 2 साइड्स हैं। लाइक एक साइड जो है उस पर काफ़ी ज़्यादा ऐसे पुश करते हैं आप, लाइक बैठते हैं ना, दूसरे बंदे का सारा वज़न आपके ऊपर आ जाता है। हम 3 फ्रेंड्स बैठी और मैं रॉन्ग साइड बैठ गई। जब एक साइड पे जाते थे तो ऐसे लगता था जैसे बस अब तो गए, पर बहुत तेज़ था ये झूला और इस पर हम बैठे और काफ़ी ज़्यादा इंजॉय किया था। काफ़ी अच्छा लगा जाके। और साल में ये एक दफ़ा होता है और यही लाइक आई थिंक 5 नवंबर को होता है। तो लेकिन यह है कि यहाँ पे 1-2 दिन पहले उन्होंने कर दिया था, बिकॉज संडे नाइट को रखा था उन्होंने, तो फिर मैं संडे नाइट को ही गई थी। तो मैंने फिर साथ साथ क्लिप्स बना लिए थे, मैंने कहा चले मैं आपके साथ शेयर करूँगी फिर। तो फायरवर्क्स भी स्टार्ट हुए थे पूरे 8 बजे
और जब फायरवर्क्स स्टार्ट होते हैं तो फिर सब लोग, तमाम झूले बंद हो जाते हैं और सब लोग एक जगह पे इकट्ठे हो जाते हैं और फिर फायरवर्क्स होते हैं। तकरीबन तकरीबन 10 से 15 मिनट फायरवर्क्स होते हैं और काफ़ी अच्छे, काफ़ी ज़्यादा से होते हैं। और कोई कोई तो इतने मज़े के होते हैं, लाइक ऐसे बिल्कुल आसमान खामोश सा होता है और फिर एकदम से ऊपर इतनी ज़्यादा। और रेहान भी साथ खड़े थे, वो देख रहे थे, उनको अच्छा लग रहा था बहुत, काफ़ी इंजॉय किया रेहान ने भी। तो अभी जो है मैं अपना वॉइस ओवर स्टॉप करती हूँ और मैं आपको फायरवर्क्स की आवाज़ सुनाती हूँ ताकि आप लोग इंजॉय करें साथ में। हाँ जी, तो कैसा लग रहा है आप लोगों को? देखिए रेहान और उनके फ्रेंड कितने ज़्यादा खुश हैं और इतना ज़्यादा शोर मचा रहे हैं देख के। तो आप लोग को कैसा लग रहा है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा साथ साथ। अभी जो आने वाला है फायरवर्क्स वो ग्रीन कलर में बड़े मज़े का, ये देखिए कितना ज़बरदस्त लगता है। लाइक आसमान बिल्कुल ब्लैक सा और फिर एकदम से ये कितने खूबसूरत लगते हैं ना। इतना अच्छा लग रहा था, इतना मज़ा आया। आप लोग भी जाते हैं कि आप लोग मुझे ज़रूर बताइएगा। या पाकिस्तान में भी जैसे फायरवर्क्स होते हैं, ये कहीं पे भी तो आप लोग को अच्छे लगते हैं। मैंने थोड़ा सा जूम भी किया कैमरे को ताकि सही अच्छे से दिखाई दें। ये वाले फायरवर्क्स मुझे बहुत अच्छे लग रहे थे क्योंकि एकदम से बिल्कुल ब्लैक सा आसमान होता था और फिर एकदम से ऐसे चिंगारी टाइप आता था और इतना खूबसूरत लगता था, कुछ बहुत ही अच्छा लग रहा था ये देख के। अभी यहाँ यूके में अगले महीने जो है वो जैसे नवंबर दिसंबर, ये 2 महीने इतने ज़बरदस्त होने वाले हैं। कुछ ना कुछ बस यहाँ पे चलता ही रहेगा। जैसे क्रिसमस आने वाली है तो तब भी लाइट्स वगैरह ऑन होंगी, दोबारा से फायरवर्क्स होंगे। न्यू ईयर की तो बात ही कुछ अपनी है, इतनी ज़बरदस्त सेलिब्रेशन होती है। अब तो पाकिस्तान में भी इसकी सेलिब्रेशन होती है काफ़ी ज़्यादा और डिफरेंट कंट्रीज़ में जहाँ जहाँ पे भी होती है। तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा आप लोग कहाँ कहाँ देखने जाते हैं। यहाँ लंदन में बहुत बड़ा इवेंट होता है, तो मैं अभी तक गई नहीं बिकॉज़ मेरे बच्चे छोटे हैं, तो अभी तो मैं नहीं जा सकती। तो होपफुली जब थोड़े से बड़े हो जाएंगे तो फिर मैं जाऊंगी शायद। और आप लोग को आज का ब्लॉग कैसा लगा आप लोगों ने मुझे ज़रूर बताना है कमेंट करके। और आपने बताना है कि मैं किस किस्म के आपके लिए और ब्लॉग बनाऊं। और अगर आपने मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे से कमेंट कीजिएगा ताकि इसी तरह मैं आपके लिए और ज़्यादा अच्छे अच्छे ब्लॉग बनाती रहूँ। यूके का लाइफस्टाइल भी आपके साथ शेयर करूँगी और हम लोग कैसे क्या कुछ करते हैं, कैसे एंजॉय करते हैं, ये भी मैं आपको बताती रहूँ। यही छोटी छोटी खुशियाँ हैं जहाँ पे हम जाते हैं, बच्चों को लेके जाते हैं, ऐसे खुशियाँ मनाते हैं। पाकिस्तान में तो बहुत ज़्यादा फैमिली होती है, यहाँ पे फैमिली नहीं होती तो हम ऐसे ही जो है वो खुशियाँ मनाते हैं। ओके जी, अल्लाह हाफिज़। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। नए ब्लॉग के साथ भी मैं हाजिर होंगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।